नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज़ में आपका स्वागत है। पेश करूँ एमरॉक्स कफ सिरप का रिव्यू। दोस्तों, ये एमरॉक्स कफ सिरप सभी मेडिकल स्टोर्स में अवेलेबल है। इसे विदाउट प्रिस्क्रिप्शन ना खरीदें। ये एमरॉक्स कफ सिरप है लिफोड हेल्थकेयर लिमिटेड का। दोस्तों, एमरॉक्स कफ सिरप काम आता है खांसी में, बलगम वाली खांसी में, सीने में जकड़न, तीव्र और जीर्ण ब्रोंकोपल्मोनरी डिसीज, अस्थमा या बढ़ते कफ में। दोस्तों, इसका कॉम्बिनेशन है एम्ब्रोक्सोल, गुआफेंसिन और टर्बुटलिन। दोस्तों, गुआफेंसिन ये बढ़ते कफ को रोकता है। बलगम वाली खांसी के उपचार में उपयोग किया जाता है। ये मेडिसिन लेने के बाद पानी जरूर पीना चाहिए, जिससे साइड इफेक्ट्स कम दिखाई दे। दोस्तों, दूसरा कंटेंट है टर्बुटलिन। टर्बुटलिन एक ब्रोंकोडायलेटर है। ये अस्थमा के इलाज के लिए उपयोग किया जाता है। एम्ब्रोक्सोल। दोस्तों, एम्ब्रोक्सोल एक म्यूकोलाइटिक है। ये म्यूकोस को क्लियर करने में काम आता है। दोस्तों, स्काई ब्लू कलर में आने वाली ये एमरॉक्स कप सिरप सबसे ज़्यादा बेची जा रही क्योंकि इसकी अट्रैक्टिव पैकिंग और इसकी कॉस्ट 100 ml कॉस्ट ओनली 60 रुपीज़। दोस्तों, ये एमरॉक्स कप सिरप सबसे अफोर्डेबल है, चीपेस्ट है। इसके ज़्यादातर साइड इफ़ेक्ट नहीं है, मगर साइड इफ़ेक्ट एक सामने आया है। उनमें से है थरथरापन, मतली, खुजली वाली चक्कती और बेचैनी और पेट दर्द। अगर कोई एंटीबायोटिक के साथ लेते हो तो ये सामने आते हैं। इसको इंटरेक्शन भी कहते हैं। अगर ये आपके सामने आया हो कि आप इसको फेस करते हो तो इमीडिएटली डॉक्टर को कंसल्ट करें। मगर ध्यान रहे, एम्ब्रोक्स कप सिरप के सेवन के बाद आपको थोड़ा सा पानी पीना है। दोस्तों, ये रहा रिव्यू ऑफ एम्ब्रोक्स कप सिरप। अगर आपको वीडियो पसंद आता हो, ये चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।